अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, आप मेरा यूट्यूब चैनल तारक लैब देख रहे हैं। और आज जो वीडियो मैं आपके लिए लेके आया हूँ ये उन लोगों के लिए है जिनको इलेक्ट्रॉनिक से दिलचस्पी है या वो इलेक्ट्रॉनिक का काम करते हैं। तो आज की इस वीडियो में मैं ये बताऊंगा कि जो स्विच मोड पावर सप्लाईज होती हैं, जो स्विचिंग पावर सप्लाईज होती हैं, इनको रिपेयर करने का एक आसान तरीका, एक आसान सी ट्रिक मैं आपको बताऊंगा। इनमें बहुत से फॉल्ट्स आते हैं, लेकिन एक जो कॉमन फॉल्ट होता है वो इसमें रेक्टिफाई करके मैं आपको दिखाऊंगा। जी, तो इसका जो बोर्ड है वो डबल प्रिंटेड है, यानी दोनों साइड में ट्रैक बने हुए हैं और दोनों साइड पे कंपोनेंट्स भी लगे हुए हैं। तो ये बेसिकली 24 वोल्ट आउटपुट की पावर सप्लाई है, प्लस इसमें जो कम्युनिकेशन पोर्ट है वो भी है, जिससे ये आगे पैनल से कम्युनिकेट करती है और वहाँ पे कुछ इन्फॉर्मेशन पैनल में शो होती है कि पावर सप्लाई की इस वक्त कंडीशन क्या है, चल रही है, लो वोल्टेज है, हाई वोल्टेज है या फॉल्टी है। लेकिन बेसिकली जो इसकी आउटपुट है वो 24 वोल्ट ही है। तो ये अभी बिल्कुल डेड पावर सप्लाई है, कोई मेजर कंपोनेंट इसमें फॉल्टी नज़र नहीं आता। फ्यूज़ मैंने चेक कर लिया, फ्यूज़ भी ठीक है, जो प्राइमरी सेक्शन में कैपेसिटर है वो भी ठीक है, और जो मॉसफेट FET है इसका वो भी बिल्कुल ठीक है। तो एक इस तरह की पावर सप्लाईज में एक छोटा सा फॉल्ट आता है, वो मैं भी आपको रेक्टिफाई करके दिखाऊंगा कि उसको कैसे हैंडल करना है। ये इसी में नहीं, बहुत सी पावर सप्लाई में ये इशू होता है। तो उस छोटी सी ट्रिक में बहुत से कम पैसे लगा के तो आप उसको रिपेयर कर सकते हैं। जो टेक्नीशियन लोग हैं वो तो जानते ही होंगे, लेकिन जो ये इलेक्ट्रॉनिक से दिलचस्पी रखते हैं और ख़ुद करना चाहते हैं तो वो भी कर सकते हैं। तो ये जो राइट साइड वाला सेक्शन है ये प्राइमरी है और जो लेफ़्ट साइड वाला है वो सेकेंडरी है, यानी आउटपुट है। जी, तो इस डायग्राम में आप देख सकते हैं कि दोनों सेक्शन प्राइमरी और सेकेंडरी अलग-अलग मैंने दिखाए हैं। जी, तो ये इसका मॉसफेट है और ये कैपेसिटर्स है, मेन कैपेसिटर जो फिल्टर कैपेसिटर होता है, और साथ में केबल कनेक्शन है 220 का, फिर ब्लैक वो फ्यूज़ है। और ये जो अंदर का सेक्शन है ये ऑसिलेटर है, जिसने मॉसफेट को ऑपरेट कराना होता है, उसको ऑसिलेट कराना होता है, जिससे वो आगे सप्लाई जनरेट करता है। ये ऑप्टो कपलर है। ऑप्टो कपलर या फोटो कपलर, इसका क्या फंक्शन होता है ये अलग से किसी वीडियो में हम डिस्कस करेंगे। बेसिकली इसका फंक्शन ये होता है कि सेकेंडरी से फीडबैक प्राइमरी को देता है, तो लेकिन ये डायरेक्ट कनेक्टेड नहीं होता, बीच में ये फ़ोटो से या रोशनी से ये काम करता है। ये इसकी डिटेल में किसी और वीडियो में मैं ये बताऊंगा। तो ये जो कैपेसिटर है बेसिकली इसका भी ये कैपेसिटर ही ख़राब है, जो कि ये जो ऑसिलेटर है इस सेक्शन की सप्लाई को स्टेबल करता है। अगर ये ख़राब हो या वीक हो तो जो ऑसिलेटर है वो ठीक काम नहीं करता, और इस तरह जो आउटपुट ट्रांजिस्टर है या मॉसफेट है या कोई भी डिवाइस है तो वो ठीक प्रॉपर ऑसिलेट नहीं करती और आउटपुट जनरेट नहीं होती। तो चलिए इसको रिप्लेस करते हैं। जी, तो ये मैंने निकाल लिया है। ये 47 माइक्रोफैरड है और 50 वोल्ट का है। आलमोस्ट इसी कैपेसिटी में होते हैं, कभी कभी 33 माइक्रोफैरड पे भी होते हैं या 100 के भी हो सकते हैं। तो जो वैल्यू हो वही वैल्यू का लगाना चाहिए। तो यहाँ पे नया एक है, देखिए, ये देखिए, ये नया है, ये भी सेम 47 माइक्रोफैरड है और 50 वोल्ट का है। तो इसको सोल्ड करके फिर देखते हैं कि सप्लाई चलती है या नहीं चलती। जी, तो ये नया मैंने लगा दिया है और अब हम पावर सप्लाई को चेक करेंगे। तो अब इस तरह का जब हम पावर सप्लाई रिपेयर करते हैं तो इसकी इनपुट फिर डायरेक्ट नहीं देते, क्योंकि अगर कोई फॉल्ट हो या कुछ मज़ीद और दूसरा कोई फॉल्ट हो तो फिर स्पार्क हो सकता है। इसलिए ये जो कंट्रोल्ड हमारे पास पैनल है यहाँ से पावर सप्लाई देंगे। अगर शॉर्ट भी होगा तो वो ट्रिप कर जाएगा। ये ऑन हो गई और ये देखिए
इसकी जो आउटपुट की लाइट है ये ब्लिंक कर रही है। अब इसके साथ जब हम इसको पैनल में लगाएंगे तो पैनल भी ऑन हो जाएगा और ये पावर सप्लाई अब बिल्कुल वर्किंग कंडीशन में है। ये इसका डिज़ाइन फ़ॉल्ट है, इसलिए मैंने इस पे कंसंट्रेट किया है कि ये डिज़ाइन फ़ॉल्ट है। बहुत सी पावर सप्लाई में ये ऐसा होता है कि जो ऑसिलेटर सेक्शन है प्राइमरी में, उसका जो सप्लाई कैपेसिटर होता है वो वीक होता है, तो वो ऑसिलेट नहीं कर पाती। उसकी जो सप्लाई है उसमें डिस्टॉर्शन होती है, तो वो ऑसिलेट ही नहीं होता। जो मोसफेट है या आउटपुट ट्रांजिस्टर है या कोई आईसी है, तो उसकी ऑसिलेशन में प्रॉब्लम आती है, तो वो सप्लाई ऑन नहीं होती। ये चेक किया है तो देखिए 24 वोल्ट आउटपुट में दे रहा है। तो फ्रेंड, ये थी आज की वीडियो अगर अच्छी लगे तो इसे लाइक और शेयर कीजिए और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। तो मिलते हैं किसी और वीडियो के साथ। अल्लाह हाफिज़।